दोस्तों स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube चैनल पे। होप करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स स्वागत है आप सभी का मेरी एक और नई वीडियो के अंदर। तो दोस्तों आज की वीडियो का टाइटल देख के तो आप समझ ही गए होंगे कि आज की वीडियो में आपको क्या बताने वाला हूँ, लेकिन फिर भी मैं आपको बताता हूँ दोस्तों। आज की वीडियो का हमारा टाइटल हैगा टू सेट डिफ़ॉल्ट सिस्टम रिंगटोन। जी हाँ दोस्तों, आप अपने डिवाइस में दोस्तों, वीवो के डिवाइस में दोस्तों, डिफ़ॉल्ट सिस्टम की जो रिंगटोन होती है दोस्तों, जिस दोस्तों आप अपनी दोस्तों डाउनलोड करी हुई रिंगटोन से दोस्तों आप चाहते हैं कि दोस्तों वो ना बजे, दोस्तों बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो जाते हैं दोस्तों। आप पुरानी अपनी जो डिफ़ॉल्ट सिस्टम की रिंगटोन होती है दोस्तों, वो आप कैसे सेट करें अपने डिवाइस में, वीवो के डिवाइस में। तो फ्रेंड्स अगर आपको नहीं पता है तो दोस्तों सिंपली आपको घबराना नहीं है, आपको मेरी वीडियो को फुल वॉच करना है और बिना स्किप करे पूरी वीडियो देखनी है। और दोस्तों जो जो मैं स्टेप बताऊंगा वो स्टेप आपको फॉलो करने होंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, आपका बिना कीमती वक्त ज़ाया करें आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है दोस्तों, सबसे पहले आपको अपने फ़ोन की सेटिंग खोल लेनी है। अब दोस्तों सेटिंग खोलने का अगर आपको दोस्तों रिंगटोन चेंज करनी है तो दोस्तों सिंपली आपको उसके लिए जाना पड़ेगा साउंड सेटिंग पे। दोस्तों साउंड सेटिंग पे जाने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे दोस्तों आपको बहुत सारी सेटिंग्स दिख जाएंगी, लेकिन दोस्तों यहाँ पे आपको दिखेगा फ़ोन रिंगटोन का। अब जैसे दोस्तों मेरे डिवाइस में दो सिम हैंगी, तो दोस्तों मैं सिंपली दोस्तों सिम 2 की रिंगटोन चेंज करना चाहूँगा। दोस्तों सिम 2 की रिंगटोन में जैसे दोस्तों मेरी ये दोस्तों देख सकते हैं सिस्टम रिंगटोन लिखा रहा है दोस्तों। यहाँ से आपकी एक डिफ़ॉल्ट सिस्टम रिंगटोन है दोस्तों, जो आपके डिवाइस में आती है दोस्तों। दोस्तों सिंपली आपको जोन सी पसंद है आप उस पर सिंपली दोस्तों क्लिक करिए और दोस्तों बैक कर दीजिए। दोस्तों ऐसे कुछ तरीके से दोस्तों आपके सिस्टम की रिंगटोन सेट हो जाती है दोस्तों, पुरानी वाली। तो फ्रेंड्स होप करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी, अच्छी लगी होगी। दोस्तों वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। बाकी मिलता हूँ अगली वीडियो में एक नई वीडियो एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग आवर वीडियो। थैंक यू।